अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम टू ब्रांड न्यू वीडियो ऑन माय चैनल। तो यार आज हम खेलने जा रहे हैं ग्रैनी चपातर 2 और हम करने वाले हैं बोट एस्केप। तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर देना। इधर म्यूज़िक ज़रा ऑफ कर देते हैं क्योंकि आई एम प्रीटी स्कैर्ड, फट रही है मेरी ही। यस, आज हम करने वाले हैं बोट एस्केप। आज हम दादी और दादा की कश्ती लेकर नस जाएंगे घर से। तो यस, बी रेडी फॉर इट। आई एम कमिंग फॉर यू दादी एंड दादा। बी अवेयर ऑफ एवरीथिंग। ही चल। और डे 1 आ चुका है। कोशिश करनी है कि डे 1 में ही काम मुकाएं जल्दी जल्दी। यस सॉरी। ओके सो इधर कुछ भी नहीं पड़ा। दादा आ रहा होगा आगे से, कौन नहीं आ रहा। डुक्ट टेप नहीं चाहिए। व्हाट वाज दैट। इधर हमने ये खोल दिया है, इधर हम इसको बंद कर देते हैं। ओहो क्या हो गया। इधर क्या है, इधर कुछ भी नहीं है। ये है ग्रैनी और ग्रैंडपा का बच्चा। दादा जा रहे, इधर आओ। आ रहा आई सी यू। बंद कर इसको। चलो अब उसको नहीं पता। ओके सो इधर कुछ भी नहीं है। किस्मत आई मीन बहुत ज़्यादा ही ख़राब है। व्हाट, ये कैसे खुला। ये क्या हो रहा है मेरी गेम को। व्हाट, बूथे के सामने खड़ा था मेरे बिल्कुल। ओ दादी उधर किधर था। वैसे ये दादा सुनता नहीं है इतना अच्छा खास। इधर स्टन गन भी नहीं पड़ी यार, पड़ी होती तो एमो तो पड़ा होता कम अज कम उसका। बोट की ओ रेंच रेंच इधर पड़े। अब दादी आती होगी। इधर क्या है। ओ पैडलॉक की मिल गई। ओ यस, ओ किस्मत ही बड़ी अच्छी है भाई। प्रो प्लेज। ओ दादा, ओ देख लिया देख लिया देख लिया देख लिया। आजा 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 आजा। इधर हम छुप जाते। चल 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 चल, निकल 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 निकल। चल पतली गली पकड़ भाई, इधर तेरा कोई काम नहीं है। इसको हम बंद कर देते हैं ताकि इसका बूथा ना देख पाऊँ मैं दोबारा। यार कमान, कुछ तो मिल जाए, कुछ तो मिल जाए। ओके सो स्टन गन मिल चुकी है। इधर आ बुढ़िया, ए बुढ़ी। ओ किधर आएंगी मेरे कोल। इधर आ ए बुढ़ी। ए शाबाश, ऐसे। गुड बॉय एंड गर्ल। ओ व्हाट द।
ये सीरियसली अब ये दादा किधर गया? और दादे मुझे तेरी चाबी चाहिए, इधर मर। व्हाट, किधर है ये दादा? वेयर इज ही? व्हाट? ओह आई नो उसे बुलाना है। ओह हेल या आई नो। ये है Granny's house, I don't wanna stay. I just wanna go home. I don't wanna be at Granny's house. If you bring me out, I don't wanna stay here. भागता होएगा अब तो। चल आजा। इतने में दादी उठ जाएगी। ये किधर है ये? ICU वाली बुला। What are you serious? Yes, here I am. Come on, get me. Dude, you और तो कह देता है इधर चाबी दे, सिक्योरिटी की दे मुझे। ले ले भाई। जल्दी से जाके इसको खोलते हैं। नहीं उठी होगी, छोड़ दे इसको। ऊपर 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 भाग। Oh my gosh, that was a close one. Holy, ओ गैसोलीन मिल गया भाई। ए ये पकड़, तू नीचे रखा मेरे लिए, काम किया कर निकम्मी। ओह और हमें मिल चुकी है वेपन की। गैंग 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 गैंग। उसको आई थिंक हमने खोल इसको। ओ यस, और हमें इधर मिल चुकी है शॉट गन। इधर हम शॉट गन से अब ग्रैनी और ग्रैंड पी का मुंह तोड़ेंगे, टिशुम करके। चल आजा, come on lads, things about to get serious. Sorry, हमें oh what, oh no. Okay, सो इधर हम ऊपर चले जाते हैं। सो यस, इधर हम जाके ये वाला दरवाज़ा ज़रा खोल देते हैं। दरवाज़ा खुल गया और बुड्ढे साइड पे हो। लिटरली मुझे नहीं पता था यहाँ पे होगा। जल्दी काम करते हैं, जल्दी बुड्ढे को देख कितना सुकून से सोया हुआ है। कटिंग प्लेयर, वाओ, इसको इधर इसको बंद करो ना।
is kind of itching right now. Sorry for that. Oh, सिपारक प्लग. सिपारक प्लग हमें मिल चुका है. इसको हम मस्त इधर लगा देते हैं और उत्ते जाके देखते हैं क्या क्या मिल सकता है हमें. और ऑब्वियसली सब कुछ ही ढूंढना पड़ेगा. ओह शिट यार, मैंने दरवाज़ा ही नहीं खोला. एक इसको पकड़, इसको खोल, अंदर घुस. चल शाबाश. लेट्स गो. प्रो प्लेस भाई, प्रो प्लेस. प्रो प्लेस फॉर लाइफ. इसमें से गंदी बला निकलेगी. ओट इसको जरा नीचे फेंक ना सोना करके. चल ओए, इधर ही रुक गया ऐसे. कोई और है? अब वो फ्रिकिंग पॉट की और ये बुड्ढी. चल पतली गली पकड़. बुड्ढा आ रहा है. चल तू भी निकल. शाबाश. अगर उधर से निकल आई बोट की तो प्रो प्लेस हो जाएगा भाई. प्रो प्लेस, प्रो प्लेस फॉर लाइफ. क्योंकि अब और तो कोई जगह रह नहीं गई. चल चल जल्दी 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 जल्दी. अरे ओ पियानो बजाई. ओके, इधर हम उनके बच्चे को मार देते हैं. ए कुत्ता. चल शाबाश. पतली गली पकड़ तू हुई. इधर इसको फेंक. सेफ की. ओ यस ओए. प्रो प्लेस भाई, प्रो प्लेस. अभी मुझे ऊपर से चीज़ें लानी पड़ेंगी. ओ माय गॉश. इधर है ना सेफ. ओ यार कम से हद हो गई यार. यार अभी पैडलॉक की. अब यार सिर्फ मेरी बोट की रह गई है सिर्फ. अब बोट की यार मैं किधर से लेके आऊँ. बोट की वेयर इस बोट की. इधर है. कम ऑन लेट्स. नो, ये किधर हो सकती है बोट की. थिंक यार, थिंक एमजेड, थिंक. ऊपर देखें. आई कांट रियली रिमेम्बर यार.
नो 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 नो, वेयर इज बोट की यार। इधर, ओ यस, मिल गई मिल गई मिल गई, बोट की मिल गई भाई। प्रो प्लेस भाई, प्रो प्लेस। अब इधर से इन दोनों का घंटा बजाना है एक बार। हाँ भाई, टिकट कटाओ न लीले बहना, अपने पति जी को ही लेके आया करना, अकेली क्यों आती। आई सी यू, पतली गली पकड़ तू। आई सी यू, व्हाट डू यू सी इन मी। हाँ, नेक्स्ट टीने का। उसको फेंक थले, डैम कोनी है भाई। वीडियो यार बहुत ही लंबी हो चुकी है, जो कि मैं सीरियसली नहीं चाहता था। और इधर हमें सब कुछ मिल चुका है, बस अब इनको बारी बारी नीचे फेंकते हैं। एक, दो, स्पार्क प्लग हमने पहले ही लगा दिया था, तो आए हाय। ओ यस, प्रो प्लेज भाई, प्रो प्लेज। ओके सो इधर हमें सब कुछ मिल चुका है, बस अब लगाना रहा बाकी है। उम्मीद है लगाने में कुछ देर नहीं आएगी, पहले जाके ये लगा देते हैं। ओके सो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना यार, क्योंकि आई थिंक सो पहला दिन ही है और हमने एस्केप कर डाला है। ये बैठ के उठा लेते हैं। ये प्रो प्लेज भाई, प्रो प्लेज। सारे नूब्स को मैंने बता दिया, आई एम अ नूब टू, सीरियसली यू। बुड्ढा यहाँ पे आता रहता है वैसे। ये वही इसका एक और बच्चा पानी में है ना, उसको ज़रा खुराक शराक देने आता है इसको। इसके ना, ओए होए, प्रो प्लेज भाई, प्रो प्लेज। इसने उठा ली ना, हाय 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 हाय। इसको फिलहाल मैं इसके ऊपर फेंकता हूँ और बोट की लेके आता हूँ पहले, क्योंकि पैडलॉक की से थोड़ी आवाज़ हो जाएगी। आए प्रो प्लेस भाई, और इधर हमारा एस्केप हो चुका है कंप्लीट तकरीबन। तो इसको मैं इधर रखता हूँ और पैडलॉक की उठाता हूँ। जल्दी जल्दी काम कर, जल्दी जल्दी, बैठ बैठ बैठ। और सो गाइस, इधर हमारा बोट एस्केप हो चुका है कंप्लीट। तो यार बोट एस्केप कंप्लीट हो चुका है, तो इसके लिए तो यार थम्स अप बनता ही है। तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना इस एस्केप की वजह से, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ज़रूर कर देना, ज़रूर कर देना। तो यस, आज के लिए बस इतना ही था। तो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।